ये है मेरा सदाबहार का पौधा। वैसे तो इसमें पिंक कलर के सदाबहार आते हैं, लेकिन मैंने इसमें वाइट कलर वाले सदाबहार की भी यहाँ पर ग्राफ्टिंग की हुई है। और ये देखिए, इसमें भी फूल आने वाला है। और ये दूसरी ब्रांच है पिंक कलर के सदाबहार की, इसमें भी फूल आने वाला है। जब इन दोनों में फूल आ जाएगा तो मैं इसको आपको ज़रूर दिखाऊंगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और इसके आगे के अपडेट्स देखने के लिए मुझे सब्सक्राइब